हम तो प्रतिदिन प्रति माह आपको बताते आए हैं और सर्वविदित है कि इस सरकार ने, योगी आदित्यनाथ जी की सरकार ने बहुत परिश्रम किया है और 6 माह में बड़े ऐतिहासिक निर्णय लिए गए हैं। एक और जहाँ 36,000 करोड़ की कर्ज माफ़ी हुई, वहीं रिकॉर्ड 37 मिलियन टन गेहूं की खरीद की गई, जो कि पिछली बार से आप देखिए तो लगभग 10 गुना ज़्यादा है। और साथ ही साथ किसानों के अब की जो बाढ़ आई और किसानों की हानि हुई, उसमें जिस तरह से परिश्रम किया इस सरकार ने, ये भी अभूतपूर्व है। चाहे वो स्वास्थ्य का क्षेत्र हो, चाहे वो शिक्षा का क्षेत्र हो या अन्य क्षेत्रों, महिला सुरक्षा हो, आम सुरक्षा हो, कानून व्यवस्था हो, हर तरफ आप देखिए कि सरकार के प्रयास बहुत ही ठोस और सार्थक हुए हैं। खास तौर से हमारी जो नई उद्योग नीति आई है, सारी बातें आज आपको हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी जो 4 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे वो डिटेल में बताएंगे। मैं इतना ही कह सकती हूँ कि मैं पिछले 50 वर्षों से इस देश की राजनीति को बहुत करीबी से देख रही हूँ। मेरे परिवार ने भी कई सारे पदों को ग्रहण किया है और मुख्यमंत्रियों का जो पिछले 15 साल का ट्रैक रिकॉर्ड था वो बहुत ही खराब था। उन्होंने प्रदेश को बहुत पीछे ढकेला और जिस तरह से भ्रष्टाचार और माफियावाद ने उत्तर प्रदेश को ग्रस्त किया था, उससे मुक्ति की ओर अब इस सरकार ने कदम उठा लिया है। और मैं आश्वस्त हूँ अपने अनुभव पर और पिछले इतिहास से कि जो योगी आदित्यनाथ सरकार है वो न केवल भारतीय जनता पार्टी के संकल्प पत्र को पूर्ण करेगी, बल्कि साथ ही साथ उत्तर प्रदेश के में रोजगार हो, सुरक्षा हो और व्यवस्थाएं हो, शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, हर एक में वो बहुत ही अच्छा प्रभाव डालेगी। और आने वाला समय बताएगा कि सरकारें कैसी चलती हैं, कैसे पारदर्शी सरकार चलाई जा सकती है।